First Chronicles chapter 4 and verse 10. Pehla itihas ka chautha adhyay dasavachan. Now this Sunday I brought out the first part of this message. Aur bite ravivar ko pasban ji ne dekhe is sandesh ka pehla bhag pesh kiya. I want you to go and take a look at that message. Chahte hain ki jaakar aap us sandesh par gaur kariyega. Not just just look at it, just study that word. Aur dekhe sirf aapko dekhna hi nahi hai lekin us par adhyayan bhi karna hai. And in that I shared how you don't allow your past to name your future. और देखिए उसमें इन्होंने चर्चा की कि कैसे आपको जो इजाजत नहीं देना है कि आपके अतीत को जो आपके भविष्य को कोई नाम दे. Look at somebody and say, don't allow your past to name your future. किसी को देखकर कहें. हिंदी में बोलिए अभी. मेरे पीछे कहें अपने अतीत को इजाजत मत दो कि आपके भविष्य को वो कोई नाम दे. First Chronicles 4 and verse 10. And Jabez called on the God of Israel, saying. और देखिए यहाँ पे लिखा है पहला इतिहास चौथा अध्याय दसवां वचन और जाबेज ने इज़राइल के परमेश्वर से प्रार्थना करते हुए कहा. Oh that you would bless me indeed. हे काश तू सचमुच मुझे आशीष देता. And enlarge my territory. और मेरा क्षेत्र बढ़ाता. That your hand would be with me. कि तेरा हाथ मेरे साथ रहता. And that you would keep me from all evil. और तू मुझे हर बुराई से बचाता. That I may not cause pain. ताकि मैं किसी के दर्द का कारण न बनता. So God granted him what he requested. तो परमेश्वर ने उसे वह दिया जो उसने मांगा था. Now in this portion of scripture that we just read. और देखिए यहाँ पर यह भाग जो वचन का हमने पढ़ा. In this one scripture. इस एक वचन में. There are seven parts to it. देखिए सात इसमें अलग-अलग भाग हैं. Write it down. चल लिख लीजिए. There are seven major aspects of Jabez's prayer. और याबेज की प्रार्थना में देखिए हम देखते हैं सात अलग-अलग प्रकार के पहलुओं को. Last Sunday we saw, that is day before yesterday we saw how Jabez was restricted by what his mother named him. और देखिए दो दिन पहले रविवार को देखिए पसबन जी ने बताए थे तो उसमें हमने देखा कि कैसे याबेज जो है सीमित कर दिया गया था जो नाम उसकी मां ने उसको दिया था. It was literally like a curse on his life. और लगभग उसकी जिंदगी पर एक रखा गया शाप जैसा था. It was like a limitation upon his life. और ये तो एक सीमाएं थी उसकी जिंदगी के ऊपर. You see, there are limits. Limitations in a person's life. आप देखते हैं व्यक्तियों की जिंदगी में जो ऐसी सीमाएं होती हैं. When these limitations are on a person's life, जब ये सीमाएं किसी व्यक्ति की जिंदगी में होती हैं, that person cannot rise beyond a certain level in their lives. तो वो व्यक्ति जो है अपने जिंदगी में कुछ खास स्तर के ऊपर उठ नहीं सकते. For example, उदाहरण के रूप में, that person may never rise beyond a particular salary in his life. और देखिए उदाहरण के रूप में कि वो व्यक्ति जो है yeah. अपने जिंदगी में एक खास किस्म की तनख्वाह से ऊपर नहीं उठ सकता. So all his life like he will do only 40-45,000 per month and that's it. और देखिए अपनी पूरी जिंदगी में 40,000 या 45,000 बस इतना ही वो कमाता रहे उतने तक ही रहते. उदाहरण के रूप में दिया बताया. There are limitations. Oh, this person can go only till this realm, this territory. Beyond that, no, it's a battle. और देखिए एक सीमाएं होती कि ये व्यक्ति जो है इस इलाके तक ही जा सकता है इसके आगे नहीं. एक लड़ाई से छिड़ जाती है. I don't want to get into this. देखिए इसमें नहीं जाना चाहेंगे. But that's in the first part. ये पहले भाग में है. So you see there are limitations in the spirit over a person's life, be it a man, be it a woman. तो देखते हैं कि व्यक्तियों की जिंदगी में देखिए आत्मिक तौर पर ऐसी सीमाएं होती है चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो. And such was Jabez. और ऐसे ही था याबेज. But the Bible says he was more honorable than his brothers. लेकिन बाइबल ये भी कहती है कि वो उसके सारे भाइयों से अधिक प्रतिष्ठित हुआ. Your title can give you honor before men, but calling upon the name of God will give you honor before God. और देखिए आपकी पदवी जो है भले लोगों के सामने देखिए आपको आदर दिला सकती है लेकिन परमेश्वर को पुकारना जो है देखिए ये आपको सम्मानित कर देगा. Please listen very carefully. सुनिए ध्यान से. Money can bring you honor before men and women of this world. और देखिए पैसा जो है इस दुनिया के स्त्री पुरुषों के सामने आपको सम्मान दिलाएगा. But your position before God will bring you honor before God. लेकिन परमेश्वर के Real सामने honor. आपका स्तर जो है यही परमेश्वर के नजर में आपको आदर और सम्मान लाएगा. That's what Jesus said. इसलिए यीशु ने कहा, These people, they look for honor that comes from men. ये लोग जो है उस आदर की तलाश में जो इंसानों से मिलता है. Hello. सुनिए. And for that, people will lie, cheat, and even sell people off. और इसके लिए देखिए लोग झूठ बोलेंगे, धोखा देंगे, फंसाएंगे, यहाँ तक कि अपने आप को बेच भी देंगे. Because they want honor from men, from the world. क्योंकि उन्हें संसार से, उन्हें इंसानों से आदर सम्मान चाहिए. But Jesus said. लेकिन यीशु ने कहा, I look to honor that comes from my Father. मैं उस आदर सम्मान की ओर देखता हूँ जो मेरे पिता से आता है. Because men and women want honor, they will compromise even their values before God. और देखिए अगर इंसानों को देखिए yeah. अगर इंसानों से आदर सम्मान चाहिए तो देखिए वे अपने अपने उसूलों से भी समझौता कर लेंगे. अपने वसूलों से,
भी समझौता कर लेंगे, बोले चलता है यार, पैसे के लिए कुछ भी कर सकते हैं, वसूलों से समझौता, क्यों? बिकॉज वो मनुष्य से आदर या सम्मान चाहते हैं. But here it says, Jabez was more honorable than his brothers. लेकिन यहाँ पर बाइबल ऐसा कहती है कि याबेज जो है अपने भाइयों से अधिक प्रतिष्ठित था. So here's what he did. तो देखिए उसने क्या किया. The first thing it says. पहली चीज़ कहता है. Jabez called on the God of Israel. याबेज ने इज़राइल के परमेश्वर को पुकारा. Look at somebody and say, Jabez called on the God of Israel. किसी को देखकर कहें, याबेज ने इज़राइल के परमेश्वर को पुकारा. To call upon the Lord means to pray. और देखिए प्रभु को पुकारने का मतलब है प्रार्थना करना. Calling upon the Lord is not as if you call your servant or you call somebody, you know, your friend or what. Calling upon the Lord is a symbolic of prayer. और देखिए परमेश्वर को पुकारने का मतलब ऐसा नहीं जैसे कि आप अपने किसी नौकर को या किसी दोस्त को बुलाते. नहीं नहीं नहीं, परमेश्वर को पुकारने का मतलब होता है प्रार्थना करना. Jeremiah 33:3 says, यिर्मयाह का 33वां अध्याय 33वां वचन कहता है, Call to me and I will answer you. मुझे पुकारो और मैं तुम्हें उत्तर दूंगा. Call to me. मुझे पुकारो. And what? और क्या? I will answer you. God says, I will answer you. परमेश्वर कहता है, मैं तुम्हें उत्तर दूंगा. And that is the first part of prayer. और प्रार्थना का ये पहला भाग है. But the second part of prayer goes into the prophetic dimension of prayer. लेकिन देखिए इस वचन का दूसरा भाग जो है वो भविष्यवक्ताई आयाम में प्रार्थना के चले जाता है. How many of you following me, church? What समझे कल इसे? You see, you can pray for a job. देखिए आप नौकरी के लिए प्रार्थना कर सकते हैं. And God will give you a job. और परमेश्वर आपको नौकरी दे देगा. That's the first level of prayer. लेकिन ये तो प्रार्थना का पहला स्तर रहा. Ask. मांगो and you shall receive. और तुम्हें मिलेगा. We know only that dimension of prayer. हमें प्रार्थना का सिर्फ वही आयाम पता है. I need a life partner. मुझे जीवन साथी चाहिए. I need a car. मुझे कार चाहिए. I need a house. मुझे घर चाहिए. I need money. मुझे पैसे चाहिए. The first dimension of prayer. प्रार्थना का पहला आयाम. Call to me. मुझे पुकारो. And I will answer you. और मैं तुम्हें उत्तर दूंगा. Ask. मांगो and you shall receive. और तुम्हें मिलेगा. Oh, बस. We live in this dimension all our lives. देखिए हम अपनी पूरी जिंदगी भर इसी आयाम में रहते हैं. And we call that prayer. और इसे नाम देते हैं प्रार्थना. But then Jesus spoke about another dimension. लेकिन फिर यीशु ने और दूसरे एक आयाम के बारे में बताया. He said, "Seek and you will find." यीशु ने कहा, ढूंढो और तुम्हें मिलेगा. Come on now. चलिए. Seeking goes beyond the physical realm. और ढूंढना जो है ये शारीरिकता या भौतिक आयाम के परे जाता है. Come on, hello, are you there right now? David said, "Early will I seek you." दाऊद ने कहा कि तड़के भोर को मैं तेरी खोज करूंगा. There is a time to seek the Lord. और देखिए प्रभु की खोज करने का समय होता है. Come on, there is a time to seek the Lord. देखिए प्रभु की खोज करने का समय होता है. Early before I do anything, I will seek you. दूसरा किसी भी चीज को करने से पहले मैं तेरी खोज करूंगा. Seek him while he is found. और उसे तब तक खोजो जब तक वो मिल सकता है. There is a time to seek the Lord. और देखिए प्रभु की खोज करने का समय होता है. Hello, are you with me right now? क्या साथ में है? You can ask him anytime. आप किसी भी समय से मांग सकते हैं. When you are drowning, save me, Lord. डूब रहे हैं प्रभु मुझे बचा ले. God will save you. परमेश्वर आपको बचा ले. When you are sick, Lord, heal me, Lord. जब आप बीमार होते प्रभु मुझे चंगा कर दे. God will heal you. परमेश्वर आपको चंगा करेगा. But there is a time to seek the Lord. Cast his revelation. लेकिन ऐसा भी समय होता है प्रभु की खोज करने का. You cannot seek the Lord anytime you want. और देखिए जब भी आप चाहें आप प्रभु की खोज में नहीं जा सकते. God has ordained times and seasons to seek him. परमेश्वर ने देखिए उसकी खोज करने के लिए ऐसा समय और ऋतु को ठहराया. How do you seek him? कैसे आप उसकी खोज करते हैं? You seek him with your soul. आप अपने प्राण से उसकी खोज करते हैं. You seek him with your emotions. अपनी भावनाओं से आप उसकी खोज करते हैं. You see, when you love something, देखिए जब किसी चीज से प्रेम करते हैं, you love that person with your emotions. देखिए आप अपनी भावनाओं से भी उससे प्रेम करते हैं. Come on now. You start remembering that person. देखिए आप उस व्यक्ति को याद करने लगते हैं. You start desiring that person. उस व्यक्ति की आप लालसा करने लगते हैं. You want to be with that person. आप उस व्यक्ति के साथ होना चाहेंगे. Even if you are on the call, you don't want to. Come on now. देखिए अगर आप कॉल पे भी हो तो. You don't feel like putting the phone. That's before marriage. Now, come on now. और शादी के पहले की बात है. Never made happen after marriage also for you. और शादी के बाद भी आपके लिए ऐसा होता रहे. Hello. साथ में हैं आप. Hello. Are you listening, church? आप सुन रहे हैं कलीसिया? Yes. You don't want to put the phone down. आप फोन बंद नहीं करना चाहते. बोलना. बोल क्या बोलो? बोलना. तुम बोलो बोले ये बोल ये बोलो and then it becomes a बोलो बोलो call, you know. But hello, are you listening, church? आप सुन रहे कलीसिया? Small people you'll not understand. छोटे लोग नहीं समझेंगे. छोटे लोग नहीं समझेंगे, बड़े लोग समझेंगे. So you seek with your emotions. तो आप अपनी भावनाओं के साथ उसकी खोज करते हैं. That's how you seek the Lord. ऐसे आप प्रभु की खोज करते हैं. And when you encounter His presence, you start crying. और जब आपकी मुठभेड़ उसकी उपस्थिति से हो जाती है आप रोने लगते हैं. That is not the gift of tears. और ये आंसुओं का कोई वरदान नहीं. That's God touching you. ये ऐसा है कि परमेश्वर आपको छू रहा है. हेलो, गिफ्ट ऑफ टीयर्स होते तो रोज हम लोग रोते रहते थे. बोले क्या गिफ्ट है, बहता है. कितने लोग समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ? सुन रहा है ना? प्रभु ऐसा नहीं गिफ्ट देता है, गिफ्ट छोड़ निकालता है. नहीं, गिफ्ट, देयर इज नो गिफ्ट ऑफ टीयर्स. देखिए आंसुओं का वरदान नाम की कोई चीज नहीं है. दिस पीपल हैव इन्वेंटेड दिस गिफ्ट. और लोगों ने खुद ऐसा बना लिया इसे. हेलो, आर यू देयर राइट नाउ? साथ में हैं. सो व्हेन द लॉर्ड टचेस यू, सी, it stirs you up. You like, you God, you want to be there.
देखिए जब परमेश्वर आपको छूता है तो ये आपको अंदर से उत्तेजित कर देता है और आप कहते हैं कि प्रभु मैं तेरी उपस्थिति में रहना चाहूंगा. And then it says, फिर वचन कहता है, then it says, and I will show you. और मैं तुम्हें दिखाऊंगा. Showing, if God shows you something, अगर परमेश्वर आपको कुछ दिखाता है, come on, what is this? ये क्या है? It's a mobile phone or cellular phone. Yeah, I showed you something. आपको कुछ दिखाया भी? And you saw it. और आपने देखा? So when God shows you something, तो जब परमेश्वर आपको कुछ दिखाता है, you see. आप देखते हैं. Seeing is the prophetic dimension of prayer. और देखना Come on, is anybody understanding right now? प्रार्थना का भविष्यवक्ता. If you're not understanding, God help you right now. अगर आप नहीं समझे तो परमेश्वर आपकी मदद करे. बाजू वाले को बोल समझ रहा है क्या तू? अपने पड़ोसी को पूछ आप समझ रहे हैं ना? समझ रहा है ना? Showing, this is where God shows you. यही बात परमेश्वर आपको दिखाता है. What way to take? कौन सा रास्ता आपको लेना है? इस दुनिया में बहुत सारे रास्ते भैया, बहुत सारे रास्ते हैं भैया. कितने लोग सुन रहे हैं? और सब रास्ते मन भावने लगते हैं. कोई कोई रास्ते पर ज्यादा फूल होते हैं. कितने लोग सुन रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं? हाँ, कोई कोई रास्ते इतने चौड़े होते हैं सो के लेट के जा सकते हैं. इसीलिए प्रभु लोग बोलते हैं बोले ये रास्ता सही है, कितना मस्त है. बोले लेट के भी जाऊं तो चले जाता हूं. एंड देयर इज वन रोड, एक रास्ता होता है विच इज वेरी नैरो, जो कि बहुत ही पतला. हेलो हेलो हेलो. बोले नहीं नहीं, ये रास्ता नहीं चाहिए. You see, God will show you. देखिए परमेश्वर आपको दिखाएगा. What road to take? कौन सा रास्ता लेना है? What way to take? किस मार्ग से जाना है? Many people write to me and say, Pastor, I don't know what to do. You have not entered into the prophetic dimension of prayer. बहुत सारे लिखकर पूछते हैं, पास्टर जी मुझे समझ में आ रहा कौन सा रास्ता पकड़ू? देखिए कौन सा रास्ता पकड़ू? क्योंकि आपने देखा नहीं है. बाजू वाले को बोलो आपने देखा नहीं है. अपने पड़ोस को बोले आपने देखा नहीं है. आपने मांगा है और आपको मिला है. आपने मांगा और आपको मिला. You have asked. आपने मांगा. And you have received. और आपने पाया है. God has answered you. परमेश्वर उत्तर दिया है. But you have not seen. लेकिन आपने देखा नहीं. Lift your hands and say, Lord, show me. आपने हाथ उठाकर कहे प्रभु मुझे दिखा. When will this realm open? When you enter into the realm of seeking, that time God will show you even where to put the net. Tell your neighbor investment. आपने पड़ोसी को बोले investment. बोले ये होता क्या? मैंने प्रभु से पूछा नहीं investment. हमेशा बैंकर से पूछता हूँ. हमेशा मनी कंट्रोल. मनी कंट्रोल ने गॉड लेट इट कंट्रोल. हालेलुया. हेलो, आर यू लिसनिंग राइट नाउ? moneycontrol.com. सॉरी सर, लेट गॉड कंट्रोल योर मनी. परमेश्वर को आपका पैसा फर्स्ट लेट गॉड कंट्रोल यू, देन मनी विल ऑटोमेटिकली बी कंट्रोल. तू ही आउट ऑफ कंट्रोल है. गॉड हैज टू शो यू. परमेश्वर को आपको दिखाना है. बोले प्रभु मेरे पास सिर्फ 10,000 रुपए, मैं क्या करूं? जाके मत मिलो. बहुत सारे लोग मिलेंगे, फंटर लोग, यू नो. बोलेगा मेरे पास डाल, 5% दूंगा. और तुम कैलकुलेट करते 5 × 12 = 60. अरे यार, खाली 2 महीने आएंगे, 3rd महीने पैसे भागे जाएंगे तुम्हारे. बी केयरफुल, सावधान रहना. लेट गॉड शो यू. लुक एट समबडी से लेट गॉड शो यू. परमेश्वर को महान और बड़ी बड़ी चीजें. ग्रेट एंड माइटी थिंग्स, बड़ी बड़ी महान चीजें. एंड द थर्ड रियलम, ये तीसरा इज द नॉकिंग रियलम. वो होता है दस्तक यानी खटखटाने का. Knocking realm, खटखटाने का. Where you knock with your spirit. जहाँ पर आप अपनी आत्मा से खटखटाते हैं. आत्मा से. Yeah, you listen to me. This is a very deep realm. और ये बहुत ही गहरा आयाम है. That's where God speaks to you in dreams and visions. और यही पर देखिए परमेश्वर आपको सपने दर्शनों से बात करता है. Jesus said, knock and you shall find. और यीशु ने कहा खटखटाओ तुम्हारे खोला जाएगा. The finding is the things you did not know. और देखिए ढूंढ लेना यानी पा लेना वो चीज होता है जो आप नहीं जानते. Which you do not know. जिसे तुम नहीं जानते हो. Hallelujah. Hallelujah. So Jabez called, I believe Jabez encountered all these 3 realms of prayer. यकीन मानते हैं कि याबेस ने देखिए प्रार्थना के तीनों आयाम से मुठभेड़ so कर लिया. So I spoke to you right now about the 3 realms of prayer. जो अभी आपको बताया हमने, देखिए ये प्रार्थना का 3 आयाम है. Can God show me my future? Yes. क्या परमेश्वर मुझे मेरा भविष्य दिखा सकता है? Come on now. चलिए. Can God talk to me? Oh yes. क्या परमेश्वर मुझसे बात कर सकता है? हाँ. This is the prophetic dimension of prayer. और ये प्रार्थना का भविष्यवक्ता का आयाम है. The church has to enter this prophetic dimension. कलीसिया को इस भविष्यवक्ता के आयाम में कदम रखने की जरूरत है. When you enter this prophetic dimension, जब आप इस भविष्यवक्ता के आयाम में कदम रखते हैं, things will open up for you. चीजें आपके लिए खुल जाएंगी. In the name of Jesus. यीशु के नाम में. Somebody lift your hand and say, I receive this word. कोई तो अपने हाथ उठाकर मैं ग्रहण करता हूं इस वचन को. Hallelujah. Hallelujah. Begin to pray in the spirit. Lift your hand and begin to pray in the spirit. Those are watching. Begin to pray. Father, teach me to pray today, Lord.
Lord. Begin to lift your voice and pray. Holy Spirit, move upon us. Uproot everything that is hindering our prayer lives. Help us to grow in prayer. Everybody watching, listening in the studio, you are receiving the anointing of prayer. Open your mouth loud. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. And God's people said, Amen. Amen. Bible says, can I go further? This is the first point. Jabez called on the God of Israel. याबेज ने इज़राइल का परमेश्वर को पुकारा. My second point. दूसरा मुद्दा. In the first point, point one B. Jabez could have called on anybody. देखिए याबेज किसी और को भी पुकार सकता था. He could have called a rich man. Hello? पहचानते क्या? बोले कौन तू? वो लिफ्ट में मिला था हम लोग. See, we want to call upon people who are influential. और देखिए हम उन लोगों को कॉल करना चाहते हैं या देखिए संबंध जोड़ना चाहते हैं जो बहुत ही प्रभावशाली हैं. Look at somebody and say, let God be your source. किसी को देखकर कहें होने तो कि परमेश्वर आपका स्रोत बने. जब उनको जरूरत होती है ना तो हाथ जोड़ के आते हैं. फिर उनका काम बनता है ना तो वो तुमको भूल जाते हैं. हम लोग सोचते हैं ना मैं इसको पहचानता हूं. बहुत सारे नंबर्स होते हैं हमारे पास और जब मुसीबत के टाइम हम लोग वो नंबर डायल करते हैं. वी डायल दोस नंबर्स. अब उन नंबरों को जब डायल करते हैं हाँ नंबर स्विच ऑफ आहे यू गेट फ्रस्ट्रेटेड. आप एकदम हताश हो जाते हैं. God, when I need this person the most, परमेश्वर जब मुझे इस व्यक्ति की सबसे ज्यादा जरूरत पड़ी, is always never reachable. कभी उस तक पहुंच नहीं पाते थे. Jabez called on the God of Israel. याबेज ने इज़राइल के परमेश्वर को पुकारा. Let God be your source. परमेश्वर को आपका स्रोत बनने दो. And let others be your channels. और उन्हें दूसरे लोग जो हैं आपके लिए एक माध्यम जरिया बने. Oh, come on, somebody right now. If God, if you make God your source and other things, other people your channel, you will never lose your way. देखिए अगर आप परमेश्वर को आप अपना स्रोत और दूसरे लोगों को जो है आपके लिए बस एक माध्यम जरिया बनने की इजाजत देते हैं आप कभी अपने रास्ते से भटकेंगे नहीं. If God is your source, let the channel dry up. There will be another channel opened. अगर परमेश्वर आपका स्रोत है तो होने दो जो भी जरिया माध्यम है उन्हें सूखने दो. परमेश्वर दूसरे माध्यम और जरिया को खड़ा करेगा. God took Elijah to the brook Kerit. Come on now. परमेश्वर ने एलिय्याह को देखे करीत नाले के पास ले गए. God was the source of Elijah. और परमेश्वर ही एलिय्याह का स्रोत था. He said Elijah. उसने एलिय्याह से कहा एलिय्याह go to the brook Kerit. I will sustain you over there. और करीत के उस झरने के पास जा मैं तुम्हारे वहां पर खिलाऊंगा तुम्हें. And the brook Kerit dries up. और फिर वो करीत का झरना जो है सूख जाता. God was his source. और परमेश्वर का स्रोत था. Brook was his channel. और वो झरना जो था वो तो एक God is your source. परमेश्वर आपका स्रोत है. The job is your business is your channel. Receive somebody. आपकी नौकरी आपका व्यवसाय ये तो बस आपका माध्यम जरिया है. When the brook dried up. और जब वो झरना सूख गया. Jabez did not say, oh God, तू गया. नहीं. God says, don't worry. एक चैनल बंद हो गया दूसरा चैनल शुरू. Hallelujah. How many of you are receiving this word right now? If God is your source, अगर परमेश्वर आपका स्रोत है, no worry, फिक्र नहीं. God says, don't worry, परमेश्वर का फिक्र मत करो. Brook Kerit is dried up, और भले करीत का झरना सूख गया. I have opened something in Zarephath, और सारफत में मैं तुम्हारे लिए कुछ और. God will open up another one for you, परमेश्वर आपके लिए और एक खोल देगा. Somebody receive this word right now. जो तो घन कर इस पर open your mouth and say, God is my source. अपना मुख खोल के परमेश्वर मेरा स्रोत है. Other things and other people are my channels. Hallelujah. दूसरी चीजें और दूसरे लोग ये तो मेरे लिए सिर्फ माध्यम जरिया. कितने लोग सुन रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ इस वक्त. He will create another one. वो और एक जरिया खड़ा करेगा. He'll make a way in the wilderness. वो आपके लिए जंगल में से रास्ता बनाएगा. He'll open up rivers in the desert. और रेगिस्तान में आपके लिए नदी खोलेगा. Open your mouth and say, when God is my source, I will never run out of supply. अपने मुंह को खोल के कहें जब परमेश्वर मेरा स्रोत हो तो कभी भी चीजों की पूर्ति से मैं He will खाली नहीं रहूंगा. supply according to his riches in glory. उसके महिमा में धन के अनुसार वो मेरे लिए चीजों का इंतजाम करेगा. Somebody receive it right now in the name of Jesus. चले को तो ग्रहण करें इस वक्त यीशु के नाम में. You see, this is what Jabez called on the God of Israel. So he was looking at the Lord and said, Lord, I can call all these people, but I'm calling you. और देखिए इसी तरह से याबेज ने देखिए इज़राइल के परमेश्वर को पुकारा. उसने कहा कि प्रभु मैं इन सब लोगों को पुकार सकता हूं लेकिन मैं तुझे पुकार रहा हूं. How many of you listening, church? कि तो सुन रहे कलीसिया? Very important. बहुत महत्वपूर्ण. So it's nothing wrong to ask help from people, but before you ask help from people, let God be your source. तो देखिए लोगों से मदद मांगने में कोई खराबी नहीं है. खराबी नहीं है. लोगों से मदद मांगने से पहले आप परमेश्वर को अपना स्रोत बनाइए. हम नहीं अंडरस्टैंड है. कोई लोग लोगों से मांगने नहीं चाहिए. अरे लोगों से मांगने नहीं तो हम नहीं अंडरस्टैंड है. किधर समझ रहे हैं इस वक्त? इसका मतलब काम पे हम भी नहीं जाने का. प्रभु प्रभु देगा बोलो ऐसा नहीं सर. God so there should be balance. Everyone say balance. तो देखिए संतुलन होना चाहिए. God told Elijah to go to Zarephath to the widow. परमेश्वर ने एलिय्याह से कहा सारपत में एक विधवा के पास जाए. Come on now. Yes, so God is your source.
and the people or things are your channels. तो परमेश्वर देखिए आपका स्रोत है. Proper balance now. और लोग और दूसरी चीजें जो हैं ये तो आपके लिए बस एक माध्यम यानी जरिया है. So we must learn to respect people also. तो हमें लोगों का सम्मान करने को भी सीखना चाहिए. Not just because God चले हैं ऐसे नहीं. To learn to respect people. लोगों का सम्मान करने सीखना चाहिए. You know, we should honor people. लोगों का आदर करना चाहिए. Go to Psalm 145 verse 18. निकाले भजन संहिता का अध्याय 145. The Lord is near to all, not to some people. Near to all who call upon him. So the moment you call upon the Lord, तो जिस पल आप प्रभु को पुकारते हैं, the Lord will be near to you. प्रभु आपके करीब होगा. To all who call upon him in truth, you cannot do a mixed bhaji, you know, over there. कल का bhaji, आज का bhaji, सब कुछ कुछ कुछ, आज का special. You know, one caterer told me. एक caterer ने कहा. Ravi also knows that caterer, you know. Yeah, that's why he's smiling. Saying never order. Today's special because it is last 2 days ka remaining stuff. The little cheese, you know, here and there. And it is a special. Hello, are you there? कभी भी जो today's special का जो खाना लिखा होता है उसे कभी मत मंगाना क्योंकि दो दिन पुराना होता है उसमें कुछ मिला कर बस दे देते हैं. Look what it says. देखिए वचन क्या कहता है. Call upon him in truth. In truth, everyone say in truth. सभी लोग सच्चाई से. सच्चाई से. So you see, your calling should be. What you are praying for must be in line with the word of God. तो देखिए जिस चीज के लिए आप प्रार्थना कर रहे हैं ये परमेश्वर की वजह से मेल खाना चाहिए. One day, one woman wrote to me. एक दिन एक महिला ने लिखे. Pastor Michael, I'm on a fast for 21 days, and during this fast, the Lord told me get married to somebody else. Ah, Jesus. See. Pastor जी किसी से मैं पास के सत्र में और इस My staff sent me the message and said, Pastor, what do you reply for this person? I said, you have to fast to reply to such messages. मैंने कहा तुम्हें भी अब उपवास करना पड़ेगा ऐसे. मैसेज का रिप्लाई करने के लिए. I got a vision to leave my husband, get married to the person in the office. I said, wow. उसने ऐसा कहा कि मैंने दर्शन में देखा कि अपनी पत्नी को छोड़ दूं और ऑफिस में सच्चाई में नहीं है. सच्चाई में. In truth, everyone say truth. सभी लोग सच्चाई में. Truth means align with the word of God. सच्चाई का मतलब है परमेश्वर की वचन से मेल खाना. So anything you pray must be in line with the word of God. तो हर एक चीज जिसके लिए प्रार्थना करते हैं परमेश्वर की वचन से वो मेल खाना चाहिए. कितने लोग सुन रहे सुन. ने प्रभु ने कहा जाए मेरे नाम से दो उसको तमाचा मार. ऐसा कैसा प्रार्थना कर रहे हैं बाबा. दो तमाचा मार मेरे नाम से. मैं तेचा पाटीशिया है जा. ए माकड़. नहीं प्रभु ने कहा मेरे अंदर ऐसा कुछ हो गया है ना. बोला जा और दो मार क्या मेरे नाम से. क्या है ऐसा सब प्रभु नहीं बोलता. See, he says, those who call upon my name. Some कोई लोग इधर amen भी बोल दिए इधर. To call upon him in truth. जो सच्चाई से उसको पुकारते हैं. Yes. So your prayer must be in line with the word. तो आपकी प्रार्थना परमेश्वर की वचन से मिल खाना चाहिए. Write down calling at the 1C. Okay. We are in the first point. The third point. Write it down properly. You have to study it. आपको उसका अध्ययन करना अच्छे से. So calling upon God is an act of surrender. तो देखिए प्रभु को पुकारने का मतलब होता है ये आप समर्पण की क्रिया कर रहे हैं. It's an act of faith. और ये विश्वास का कार्य है. And you are saying, God, I know, I don't trust my strength, I don't trust my influence, but Lord, I trust you. और आप कह रहे हैं कि प्रभु मैं अपनी ताकत पर या अपने जान पहचान पर भरोसा नहीं कर रहा हूं, मैं तुझ पे भरोसा करता हूं. Before you can do anything, begin to pray. कुछ भी चीज करने से पहले आप प्रार्थना करें. Before you go to the doctor, pray. डॉक्टर के पास जाने से पहले. Before you go to the advocate, pray. वकील के पास जाने से पहले. Before you go to the banker, बैंकर के पास जाने से पहले आप प्रार्थना करें. हेलो कितने लोग सुन रहे हैं. बैंकर के पास गलत नहीं है. आप पहले प्रभु के पास जाइए. शायद आपको कुछ कम में मिलेगा. शायद आपका पैसा जो अटका हुआ है वहां से सब से निकल आएगा. बोलो यीशु मसीह की हालेलुया. जो 10 साल लगने वाले थे शायद एक हफ्ते में हो जाए आपका काम. क्या पता भाई. Are you listening, church? So look at somebody and say, Jabez called on the God of Israel. किसी को देखकर कहे, याबेज ने इज़राइल के परमेश्वर को पुकारा. Now lift your hand and say, I call upon the Lord God of Israel. अपने हाथ उठाकर कहे, मैं इज़राइल के प्रभु परमेश्वर को पुकारता हूँ. Lift both your hands and pray, Lord, help me today. दोनों हाथ उठाकर प्रार्थना करें. Begin to pray. Those who are watching, begin to pray. जो लोग देख रहे हैं प्रार्थना का शुरू करें. देखा दोले ब्रखतिया बसाता. Lord, we are calling upon you, Lord. प्रभु हम तुझे पुकार रहे हैं. Move in every situation. Move in our lives. हर एक हालात में मंडरा हमारे जिंदगी में. Move in our families. हमारे परिवारों में मंडरा. Lord, we need you, Lord. प्रभु हम क्या जरूरत है. In the name of Jesus. यीशु के नाम में. And God's people said, परमेश्वर ने कहा, Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. So that was the first part of prayer. तो प्रार्थना का ये पहला भाग रहा. Isn't it interesting? दिलचस्प है ना? First part of Jabez's prayer. Jabez called on the God of Israel. याबेज की प्रार्थना का उसमें आमला इतना सारा चीज है. पहला भाग उसने इज़राइल के परमेश्वर को पुकारा. Second, look what it says. Oh, that you would bless me indeed.
काश कि तू मुझे सचमुच आशीष देता। Go to Proverbs 10 and verse 22. Oh, that you would bless me indeed. और देख काश तू सचमुच मुझे आशीष देता। That's the second part of prayer. ये प्रार्थना का दूसरा भाग है। Jabez looked to the blessing of God. और देखे याबेज ने परमेश्वर की आशीष की ओर देखा। It says the blessing of the Lord. वचन कहता प्रभु की आशीष है। Makes a person rich. व्यक्ति को धनी बनाती है। And adds no sorrow to it. और उसके साथ कोई दुख नहीं मिला था। So there are two types of blessing. तो दो तरह की आशीषें हैं। Notice what it says, the blessing of the Lord. देख गौर कर यहाँ पर वचन में है प्रभु की आशीष। There is a blessing of the world also. संसार की आशीष भी है। Blessing of the world आएगा, उसके साथ पूरा चीज लेके आएगा, टेंशन, वरी, डायबिटीज, सब सब लेके आएगा। जब आप चैन की रोटी खाते हैं, you know, you, it will impact every area of your life. ये आपके जिंदगी हर एक क्षेत्र पर असर डालेगा. It will bless you physically, mentally, every. Now, it doesn't mean there will be no problems around you. You'll be floating on cloud nine. No, nothing like that. But yes, but there will be peace in your life. जी हाँ, देखिए आपकी जिंदगी में शांति होगी. ऐसा नहीं कि समस्या. The blessing of the Lord. प्रभु की आशीष है. Makes one rich, makes one wealthy, and he adds no sorrow. There is no like kitch pitch pa pa pa, all that stuff. It's not there. You will really receive this. Lift your hand and say, the blessing of the Lord is upon my life. अपने हाथ उठाकर कहें, प्रभु की आशीष मेरी जिंदगी पर है. You see, the blessing, write it down. लिख लीजिए. Is an empowerment. आशीष जो है सक्षमता है. When God blesses a person, जब परमेश्वर किसी व्यक्ति को आशीष देता है, ऐसा नहीं कि ऊपर छप्पर फटता है और पूरा डॉलर्स गिरते हैं ऊपर से. ऐसा नहीं. कितने लोग सुन रहे हैं? शायद आप लोग ऐसे ही चाहते होंगे ना. Yes. सर वो डॉलर टिकेंगे नहीं, आईटी वाला आएगा बात. हेलो, आर यू लिसनिंग राइट नाउ? सुन रहे हैं इस वक्त? नाउ हियर्स द थिंग, सुनिए. द ब्लेसिंग ऑफ द लॉर्ड इज एन एम्पावरमेंट, इज एन अनॉइंटिंग. प्रभु की आशीष जो है एक सक्षमता, एक अभिषेक है. यू विल मीट योर हस्बैंड. आप अपने पति से मिलेंगी. थिंग्स विल स्टार्ट वर्किंग इन योर लाइफ. और चीजें आपकी जिंदगी में होने लग जाए. अभी मुझे चीज बताओ, कितने डॉलर से तुम इस रिश्ते को खरीद सकते हो? एक अच्छी औरत, एक अच्छे पति को तुम कितने पैसे में खरीद सकते हो, मुझे दाम बताओ. सर नहीं खरीद सकते, क्योंकि कुछ बातें जो है वो प्रभु की देन है. Are you listening, church? अब सुन रहे कलीसे? A good woman, she may look beautiful. एक अच्छी औरत, देखिए भले खूबसूरत दिखती है, but she may sell you. लेकिन वो आपको बेच सकती है. She is not faithful to you. वो आपके लिए विश्वास योग्य नहीं रही. A good man. एक अच्छा आदमी. Come on now. Who looks very cute and your hair foo-faffy and all that stuff. But you can't trust him. लेकिन आप उसे भरोसा नहीं कर सकते. His eyes are always like a tennis match. उसकी आंखें हमेशा टेनिस मैच की जैसी लगी रहती है. Tennis match, you know? You can't trust the guy. आप ऐसे व्यक्ति पे भरोसा नहीं कर सकते. Because he's looking at everybody on the road except you. क्योंकि सड़क पे के आपके अलावा हर एक को देख रहे हो. Hello, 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 hello. सुनिए, सुनिए. You can't trust that guy. उस व्यक्ति पर आप भरोसा नहीं कर सकते. Because you don't know what he's doing behind your back. क्योंकि आप नहीं जानते कि आपकी पीठ के पीछे क्या कर रहा हूँ. Ask the women, ask the men. महिलाओं से पूछ के देखिए. The most hurt they have received is from somebody whom they trusted. और सबसे ज्यादा ठेस और घाव जो उन्होंने पाए हैं, वो उन्हीं से मिला जिस पर उन्होंने सबसे ज्यादा भरोसा किया. I'm telling you. कह रहे हैं आपसे. But to receive a guy who's faithful, to receive a woman who will stand with you, is thing of the Lord. लेकिन एक ऐसे व्यक्ति को पाना जो विश्वास योग्य हो, ऐसी महिला जो आपके साथ खड़ी रहे. बोले झगड़ा होता है लेकिन मेरे साथ रहता, मारा मारी होता है. अरे बावे लोग जो हंस रहे हैं उधर होते हैं, बाकी के लोग. Are you listening, church? It's a blessing. ये एक आशीष है. Children, बच्चे. People have got money. लोग ने पैसे पा लिए हैं. Lot of money. बहुत सारा पैसा. FD, AB, DD, whatever, what all they have, but no children. लेकिन बच्चे नहीं हैं. No children. बच्चे नहीं हैं. Somebody else is going to take them. कोई और उनकी चीजों को ले लेते हैं. I'm telling you. So these are the blessings of God. तो ये सारी चीजें प्रभु की आशीष हैं. One day I met a billionaire. Literally, I'm telling you, he has properties. I don't want to take his name. You must be knowing him. Somebody told me to pray for him. So we prayed. I prayed, and we were taken to the food area. तो उनके प्रार्थना की और खाने पीने की चीजों का जो क्षेत्र था वहाँ चले जाएंगे. And there he said. फिर उन्होंने कहा. So I said, sir, आप पहले. I said, ये नहीं खा सकता, मेरा खाना घर से आ रहा है. And his PA told me. Okay, PA ने बताया. In his food there is no salt. इनके खाने में नमक नहीं होता. He cannot. Hello, hello, hello. सुनिए. फीका खाना खाना पड़ता है. मैं बोला, प्रभु आशीर्वादित हूँ मैं.
इतना पैसा रह के इसको सॉल्ट नमक वमक कुछ नहीं, फीका खाना पड़ता है। बोले अगर मैं थोड़ा सा भी खाता हूं मेरा प्रेशर ऊपर जाएगा, इतना पैसा है उसके पास, चार पांच लोग उसके बाजू में रहते हैं, गन लेके खड़े रहते हैं, दिखाते तो नहीं है लेकिन गन है उनके पास, ऐसा पैसा कैसे फायदेगा। ब्लेसिंग ऑफ द लॉर्ड, थोड़ा सा कुछ खाएगा उसका शुगर उगर वाट लगेगा उसका। So I'm telling you, church, the blessing of the Lord is the biggest blessing in your life. प्रभु की आशीष आपकी जिंदगी की सबसे बड़ी आशीष है। Lift your hands and say, I receive this word right now. अपने हाथ लहर कर मैं इस वचन को ग्रहण करता हूँ। You see, so this is what Jabez was saying. God, I need that empowerment. I need that blessing upon my life. तो यही तो प्रार्थना जबेस कर रहा था कि प्रभु मुझे वो सक्षमता चाहिए, मुझे मेरे जीवन में वो आशीष चाहिए। You see, Jacob. आप देखते याकूब को। He was a deceiver. He was a deceiver. Today's world, he was like, you know, दो का दिन, चार का छह, you know, hello. बोले इधर डालो उधर निकालो, हेलो, बोले ये क्या लफड़ा है, धोखेबाज, इसका टोपी उसको। बट ही हैड वन थिंग, लेकिन एक चीज थी, ही सेड गॉड आई नो ये सब चलता नहीं है, दैट्स व्हाई ही वेंट टू हिज फादर एंड सेज फादर आई नीड योर ब्लेसिंग। इसलिए अपने पिता के पास गया और जाकर कहने लगा, पिताजी मुझे आपकी आशीष। ही डिड नॉट प्रे फॉर हिज कैटल, और देखिए उसने अपने जानवरों के लिए प्रार्थना नहीं किया। कम ऑन नाउ, आइज़ैक हैड लॉट ऑफ वेल्स, और देखिए उसके पास बहुत से धन दौलत थे उसके। Today in the Middle East, suppose you are a sheikh and you had 10 wells of oil. Come on now, come on now. See, she's already receiving. But I don't want the wells. I want the blessing of the Lord. हमें कुआं नहीं चाहिए, प्रभु की आशीष चाहिए। See, now she wants that also now. Hallelujah. You see, Jacob did not fight for his father's wells. अब देखते हैं कि याकूब ने जो है अपने पिता के कुओं के लिए लड़ाई नहीं लड़ा। Isaac was a well digger. और इसाक जो था कुओं को खुदवाया करता था। In the desert, water was number one. Come on now. क्योंकि रेगिस्तान में पानी जो होता है सर्वप्रथम चीज होती है। He would have said, "Father, do one thing." और वो कह सकता था, पिताजी काम करें। Give me 9 wells. मुझे 9 कुएं दे दीजिए। Give one well to Esau. और एक कुआं जो इसाक को दे दो। No, sir. नहीं। He said, "Father, उसने कहा, पिता, blessing. मुझे आपकी आशीष चाहिए। क्योंकि तेरा आशीर्वाद मेरे साथ रहेगा ना, तो वेल क्या, वेल के साथ सब कुछ आएगा। You see, this is why God blessed Jacob. इसीलिए देखिए परमेश्वर ने याकूब को बहुत आशीष दी। That's why God sometimes has mercy on sinners more than the righteous people. इसलिए कभी-कभी परमेश्वर जो है धर्मी लोगों की तुलना में पापियों पर ज्यादा दया दिखाता है। Look at Peter, अरे इधर उधर लफड़े बाज क्या क्या करते हैं उधर उधर। यीशु को बोला उसने, ए तू इधर जाने का नहीं उधर। And you see, Peter was like us. पतस बिल्कुल हमारे जैसा था। Not perfect. सिद्ध बिल्कुल नहीं। But he knew what the blessing of God can do. लेकिन उसे पता था परमेश्वर की आशीष क्या कर सकती है। My dear young lady, my dear young man. प्यारे नौजवानों, युवक जो हैं। Today, can you say, God, if your blessing is upon my life, I will do great things. आप कह सकते हैं सर, प्रभु अगर आपकी आशीष मेरी जिंदगी पर हो, मैं महान बड़ी-बड़ी चीजें कर सकूंगा। हालेलुया। हां प्रभु, मैं अच्छा दिखता हूं, मैं अच्छे दिखती हूं, थोड़ा सा बोल सकती हूं, मैं अमेरिकन जैसा हां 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 ऐसे बोल सकता हूं, म्याओ म्याओ, यू नो, व्हाटएवर, यू नो। बट प्रभु तेरा आशीष मुझे चाहिए, क्योंकि मेरी ताकत से नहीं प्रभु, तेरे आशीष से मैं आगे बढ़ूंगा। Come on, somebody say, lift your hands and say, I receive this word in the name of Jesus. Today, you should cry out for the blessing of God. You know, sari dhan daulat, you know, sab cheez achhi hai. Lekin khuda ka aashirwad hamare saath hai. To hum inse sabse aage nikal jayenge. Today, look to the blessing of God. You should cry out like Jabez. Lord, you would bless me. आपको याबेस के समान पुकारना चाहिए, प्रभु तू मुझे आशीष दे। Your blessing is upon my life. तेरी आशीष मेरी जिंदगी पर हो। Come on, hallelujah. चले कहे hallelujah. You would put your hand in mud and that will turn to gold. Hallelujah. The blessed man. Hallelujah. सोना बन जाएगा। Come on, everybody say the blessed man. सभी लोग कहे आशीषित व्यक्ति। Whatever he puts his hand to. जिस में भी वो हाथ डालता है। Oh, he shall prosper. वो समृद्ध होगा। Why? Because there's a blessing on his hands. क्यों? क्योंकि उसके हाथों में आशीष है। Hallelujah. आज आप रो रहे हैं, बोल रहे हैं, प्रभु मेरा बिजनेस छोटा है। सर वो आशीष जब आपके हाथों पे आएगी, आप ऐसे डालेंगे, ओ फैल जाएगा वो। हालेलुया, दैट इज अ ब्लेसिंग। ऐसी आशीष है, दैट इज अ ब्लेसिंग। ऐसी आशीष है। कम ऑन समबडी, प्रेज द लॉर्ड। चलो कोई तो प्रभु स्तुति हो। सो डोंट वरी, फिक्र मत करें। डोंट वरी, फिक्र ना करें। टुडे यू मस्ट प्रे लाइक जाबेस। आज आपको याबेस के समान करना है। मेबी यू डिड नॉट हैव अ गुड स्टार्ट। शायद हो सकता है शुरुआत आपकी अच्छी नहीं हो। यू नो मेनी पीपल लुक एट अस, अरे हम लोग, मैं गांव से आया, मैं गांव का छोकरा हूं, मैं गांव की छोकरी, मैं इतना गुड लुकिंग नहीं हूं, आई एम नॉट गॉट दैट स्ट्रेट हेयर एंड दैट दिस थिंग एंड ऑल दैट स्टफ। नो प्रॉब्लम, कोई बात नहीं। द ब्लेसिंग ऑफ द लॉर्ड, प्रभु की आशीष है। Come on now, praise the Lord. चले कहे प्रभु की। So don't look in the mirror and say, "Oh, if I wish I had like this, I had teeth would be like that." No, no problem. कोई बात नहीं। The blessing of the Lord. प्रभु की आशीष है। When people know that तुम्हारे चरण blessed हैं, सोचो ना, एक आदमी को मालूम पड़े कि ये लड़की ना जिस जगह पे पैर रखेगी ना, वो घर आशीर्वादित होता है। अरे सर, आपके बाजू में लाइन लग जाएगी, सालो। नहीं, सच बोल रहा हूँ सर।
So don't think you're on the heavier side, you're on the brighter side. On strength. No, I believe in fitness. But don't beat yourself over it. लेकिन उसी पर अपने आप को पीटते मत रहे। The blessing of the Lord. प्रभु की आशीष है। Lift your hand and say the blessing of the Lord. अपने हाथ रखकर कहे प्रभु की आशीष है। Even Pharaoh recognized this fact. फिरौन ने भी देखी इस हकीकत को समझ लिया। He said this fellow Joseph. उसने कहा ये व्यक्ति यूसुफ। बोले इसका तो माँबाप का ठिकाना नहीं है, but इसके ऊपर आशीष है। इसके ऊपर आशीष है। बोले जो चीज में हाथ डालता है वो गुनी है। ये आदमी गुनी है। बाजू वाले को बोल तू गुनी है। कितने लोग जानते हैं? प्लीज प्रूफ। पहले के लोग जानते थे, बोले ये गुनी है, ये बोले ये पनवती है। बोले कैसे अंकल, कैसे मालूम पड़ता है? ऑर्डिनरी पीपल नो इट। साधारण से लोग जानते हैं। यू थिंक योर बॉस डजंट नो? आपको क्या लगता है आपका बॉस नहीं जानता? ही नोस। जानता है वो। Raise your voice and say, Lord, I need your blessing. अपने आवाज उठा कहे प्रभु जी आपकी आशीष चाहिए। In the name of Jesus. यीशु के नाम। Raise your voice and begin to pray right now in the name of Jesus. अपने आवाज उठा कहे यीशु के नाम। Begin to pray. Oh, that you would bless me indeed, O God. सचमुच तू मुझे आशीष देता। Lord, I just don't want that feeling. I really want it, Lord. प्रभु मुझे बस वो महसूस करना ही नहीं चाहिए, मुझे सचमुच चाहिए। Those one under watch, those are watching on YouTube, begin to pray with all your heart. जो YouTube से Yes. Don't worry about your neighbor. If your neighbor is praying like a Britisher or an American, you pray like an Indian. Shout out and pray. Hallelujah. फिक्र मत करिए, चलिए आप ऊंची आवाज में प्रार्थना करेंगे। भूल जा तुम्हारे पड़ोसी को, वो क्या सोचेगा? तुम अपनी आवाज को उठा के, Oh Lord, that your blessing would come upon your people. हे प्रभु तेरी आशीष लोगों पर आती। The blessing of the Lord come upon you. प्रभु की आशीष आप पर आए। Come upon your family members. आपके परिवार के लोगों पर आए। In the name of Jesus. यीशु के नाम में। Yes, your tears God is answering. आपके आंसुओं का परमेश्वर उत्तर दे रहा है। Begin to pray, begin to pray. चलिए प्रार्थना शुरू करें। Don't feel shy. शर्माए नहीं। Don't worry about your neighbor. अपने पड़ोसी के बारे में फिक्र मत करें। Thank you, Father, that your people are praying today. धन्यवाद पिता कि आपके लोग प्रार्थना करें। Holy Spirit, move. पवित्र आत्मा मंडरा। They know that their strength cannot deliver them. It is your blessing. वे जानते हैं कि उनकी ताकत अब उनको छुटकारा नहीं दे सकती, ये तेरी आशीष है। May God put you ahead of the crowd. परमेश्वर आपको भीड़ से आगे रखे। May God put you ahead of your competitors. परमेश्वर आपके प्रतिस्पर्धियों से आपको आगे रखे। May God put you so ahead of your enemies, they will need a binoculars to look at you. Receive in the name of Jesus. आपको आपके शत्रुओं से इतना आगे कि आपको देखने के लिए उनको दूरबीन की जरूरत पड़ जाए। Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father. धन्यवाद पिता। We have covered two points. दो मुद्दों पर हमने चर्चा कर ली है। He says, Jabez called on the God of Israel. उसे कहता है कि याबेज ने इज़राइल के परमेश्वर को पुकारा। And second, he says, उसे कहता है, Oh, that you would bless me. काश तुम मुझे सचमुच आशीर्वाद देता। People of God, is this blessing you? परमेश्वर लोगों की आप आशीष पहुंचा रही है? This is two points. I'll cover the third point. तीसरा मुद्दा। It says, Oh, that you would enlarge the third point. तीसरा मुद्दा देखिए। You would enlarge my territory. This is a good point. तू मेरा क्षेत्र बढ़ाता। Enlarge my territory. तू मेरा इलाका बढ़ाता। Wow, क्या बात है? Hallelujah. Enlarge my territory. मेरा इलाका बढ़ाता। I want you to take up these three points for the next 6 or 7 days and begin to pray. Would you pray this prayer? Yes, enlarge my territory. मेरा इलाका तू बढ़ाता। Hallelujah. Write it down. You see, this prayer is looks only 3 words are there. Enlarge my territory. इसमें देखिए सिर्फ 3 शब्द लिखे हैं। But you see, it's a very powerful prayer. लेकिन आप देखिए बहुत शक्तिशाली प्रार्थना है। It speaks about increased influence. और देखिए ये प्रभाव बढ़ने के बारे में बताता है। Today's world, people are called influencers. आज देखिए आज के दुनिया में देखिए लोग कहलाते influencer. Come on now. Do you know earlier people? Used to use actors for their advertisements. पहले के जमाने में देखिए लोग जो हैं एक्टरों का अभिनेताओं का इस्तेमाल किया जाता था उनके विज्ञापन के लिए. Boost is the secret of my energy. भैया तू boost पीता है क्या? Boost तेरे डब्बा तेरे घर पे है भी नहीं. लेकिन वो बोलते हैं boost is the secret, boost is the what. झूठ बोल रहे हो लोग. लेकिन पब्लिक लेती है. बोले वो बोला इसीलिए मैं लेता हूँ. But today, लेकिन आज, the people have understood. लोग समझ गए हैं. People don't want actors, they want influencers. ये लोगों को जो एक्टर नहीं चाहिए, प्रभावशाली लोग, प्रभावशाली लोग चाहिए. Come on, look at somebody and say, ordinary गांव के छोकरे. They are become influencers. One fellow from UP, you know, this shirt is out, he's like, hey, क्या बोल रहा है? Come on, hello, are you there? And people are sponsoring him. और लोग उनके लिए sponsor करते हैं. Big brands are sponsoring him. बड़े-बड़े brand जो हैं उनको sponsor करते हैं. One truck driver, hello? एक ट्रक ड्राइवर. One truck driver. एक ट्रक ड्राइवर. He's cooking dal in the truck. ट्रक में हो
लाखों की तादाद में फॉलोअर्स हैं उनके. Look at a neighbor and say, तू कौन से एंगल से मिलियनेयर है बता. Millions are watching him. लाखों की तादाद में लोग देखते हैं. आज हम दाल पका रहे हैं, खिचड़ी दाल पका रहे हैं और पब्लिक देख रही है उसको. और आज का वीडियो स्पॉन्सर किया है सो एंड सो. अरे मैं बोला इसका वीडियो स्पॉन्सर हो रहा है. Influences. प्रभावशाली लोग. You may be ordinary. भले आप एकदम साधारण. But when God increases your territory. लेकिन जब परमेश्वर आपका इलाका बढ़ाता है. People will listen to you. लोग आपकी सुनेंगे. People will follow you. लोग आपके पीछे चलेंगे. There will be even when you are dead and gone. बोले इसके वजह से मैं बच गया. Hallelujah. Receive this word right now. ग्रहण करें इस वचन को इस वक्त. Hallelujah. Hallelujah. I'm telling you this will happen right now. कह रहे हैं आपसे ऐसा होगा. Open your mouth and say, Lord, increase my territory. Enlarge my territory. कहें कि प्रभु मेरा इलाका बढ़ा. Begin to pray. Begin to pray right now in the name of Jesus. प्रार्थना करें यीशु के नाम में. In the name of Jesus. यीशु के नाम में. Write it down. लिख लीजिए. Enlarge territory. और देखिए इलाके को बढ़ाना. Does not mean only more land and property. इसका मतलब सिर्फ ज़मीन जायदाद ज़्यादा होना नहीं है. It means influence. इसका मतलब प्रभाव. Come on. Come on now. It also means impact. और दूसरा असर जो असर डालना ये भी है. You can with your life can reach 100 people. देखिए आपकी ज़िंदगी जो आप 100 लोगों तक पहुंच सकते हैं. Your life can reach 10,000 people. आपकी जिंदगी जो 10,000 तक पहुंच सकती है. Your life can reach 1,000,000 people. आपकी जिंदगी जो 10,00,000 लोगों तक पहुंच सकती है. I was in the city called Navsari. बस मैंने नवसारी नामक जगह में. Who Navsari machu? You know, listen to me. Listen to me. So in that Navsari, I came to know that there was a person called Tata. Navsari में. Jamshedji Tata came from a simple town called Navsari. Navsari नामक एकदम साधारण से नगर या शहर से आए. And out of that was born this Ratan Tata. How many companies? Every people from every religion respected that man. Come on, yes or no? See, you are saying it now. हर एक धर्म में से देखिए लोग जो उनको सम्मान करते हैं. God needs only one Tata? No, sir. May God raise up 100 and more Tatas in India. Lift your hand and say, I receive this word. God bless that man. परमेश्वर ने आशीष दे. Come on, hallelujah. क्या उसके पास चार हाथ थे क्या? नहीं सर, उसके पास दो ही हाथ थे. उसके पास या एक्स्ट्रा पैर थे? नहीं, खुदा ने दो ही पैर दिए उसको. But there was something on that person's life. लेकिन कुछ तो उस व्यक्ति की जिंदगी में था. That impacted so many people got jobs. और जिसके वजह से बहुत सारे लोगों को जॉब. When he died, so many people cried. They were not his relatives, they were not his family members, but they are crying. बोले हमारे बस सर मर गए. बोले आप कौन? बोले मैं काम करता हूँ उधर. You see, enlarged territory. बढ़ाया जाना इन्फ्लुएंस. इसका मतलब प्रभाव. इट मींस इंपैक्ट. इसका मतलब है असर. योर लाइफ इंपैक्ट्स. आपकी जिंदगी असर डालती है. पॉजिटिवली और नेगेटिवली. सकारात्मक तौर पे या नकारात्मक तौर पे. देयर आर सम पीपल दे स्मोक एंड स्टार्ट पीपल स्टार्ट स्मोकिंग. और देखिए कुछ लोग सिगरेट पीते हैं और दूसरे लोग उसको देखकर वो भी सिगरेट पीने लगे. बट थैंक गॉड फॉर यू नो टाटा जी'स लाइफ दैट हिज लाइफ ब्रॉट अ ब्लेसिंग टू सो मेनी पीपल. कम ऑन नाउ. धन्यवाद करते हैं जी टाटा जी उनकी जिंदगी के लिए. उनकी जिंदगी बहुत सो पे असर डाली. बट इट आल्सो मींस रिस्पांसिबिलिटी. साथ ही ये जिम्मेदारी को भी बताती हैं. It means that you have a purpose, you have influence, not for self gain, but to reach people's lives. इसका मतलब ये है कि आपके पास देखिए उद्देश्य है खुद के लिए ही नहीं लेकिन लोगों की जिंदगी पर असर डालने के लिए. When you pray for enlarged territory, देखिए जब आप प्रार्थना करते हैं इलाका बढ़ाए जाने के लिए. You see, it means influence, it means impact, and also it means responsibility. इसका मतलब होता है प्रभाव. इसका मतलब होता है असर. साथ ही साथ इसका मतलब होता है जिम्मेदारियां. Jesus spoke about it. यीशु ने इस बारे में बोला. Go to Matthew 5. मत्ती का पांचवा अध्याय. Verses 14 onwards. उसके 14वें वचन. Jesus said. यीशु ने कहा. You are the light of Kurla. Okay, let's pray. चलिए प्रार्थना करें. Come on, everybody say. I am the light of Mumbai. No, it's not Mumbai. It's the world. Why did you say what I'm saying? Say what the word says. Did Jesus say you're the light of Mumbai? क्या यीशु ने कहा तुम मुंबई की ज्योति हो? So that is the influence that God has placed on your life. तो यही प्रभाव देखिए परमेश्वर आपकी जिंदगी पर रखा है. Come on now, hallelujah. Lift your hand and say, very difficult to understand this. समझना ये समझने के बहुत मुश्किल है. Brother, मेरे चाली में लोग मुझे नहीं पहचानते. World में क्या पहचानेंगे? But this is the desire of God. You are the light of the world. परमेश्वर की दिल तमन्ना है देखिए आप जगत की ज्योति हैं. Hallelujah. Listen to me. Please don't get angry on me. गुस्सा मत होइए. हम लोग है ना चड्डी बनियान में इधर इधर आज हम लोग जिस मॉल में खड़े हैं हम लोग इधर आगे उधर लकड़ी लेके बोर तोड़ते थे भागते थे यहाँ से. I never thought. कभी नहीं सोचे थे. We would have a studio in this. इसमें हमारा स्टूडियो होगा. No, no. I don't know. How, I see it when I stand in Oasis. I look outside the mirror, outside the window, and I see myself running as a little boy,
There was a post office over here. Anybody know what I'm post saying? Office the, there was a post office. I used to come in the post office. Post office mein aaya karte the. I'm telling you, anybody from Kurla? Yes. There was a post office over here. I can see myself like little children running with cricket bat and ball. Today when I go to different nations, jab alag alag rashtron mein jate, I was in Vihara. Thousands of people were there. Vihara mein the, hazaron ki tadad mein log the. I looked and said, God, dekh kar these people have come to listen to me? Ye log aaye hain meri sunne ko? And the Lord said, Prabhu ne kaha, you are tum the light of the world. Jagat ki jyoti ho. Lord, increase my territory. Prabhu ne ilaake badha. Sir, aap khali naukri ke bare mein soch rahe hain, aap apne ghar ke bare mein soch rahe hain. Khuda kitni badi soch rakhta hai, dekho. आपकी सोच बहुत छोटी है सर, बहुत छोटी सोच है आपकी. आप अपना ही पेट भरने को देख रहे हैं. बोले मेरा पेट भर गया, गैस अब दुनिया टिपरी में चल निकल. बट गॉड वॉन्ट्स टू मेक यू अ ब्लेसिंग टू थाउजेंड्स ऑफ पीपल. परमेश्वर चाहता है आप Somebody raise your hand and receive it, sir. Sir, madam, receive it. In the name of Jesus. यीशु के नाम में. बोले क्या मैं इस व्यक्ति को ट्रस्ट कर सकता हूं कि अगर इसके इसके जेब में इसके झोली में अगर मैं ऐसा पैसा डालूं तो ये किसी गरीब को क्या खिलाएगा, किसी अनाथ को खिलाएगा, क्या अपना ही पेट भरेगा ये. You are the light of the world. आप जगत की ज्योति हैं. You are a city set on a hill that cannot be hidden. Can a man be a city? Yes. एक ऐसा आदमी that can impact and influence cities in Jesus name. ऐसा एक व्यक्ति जो असर डाल सकता है पूरे शहर पर यीशु के नाम में. Somebody lift your hand and say, Lord, I need that grace. कोई तो अपने हाथ उठाकर कहे प्रभु मुझे ये अनुग्रह चाहिए. Oh, somebody is watching me, say, Lord, I need that grace. कोई तो देख रहा है समय कहे प्रभु मुझे आपका ये अनुग्रह चाहिए. Say, Lord, I need that grace. प्रभु मुझे ये अनुग्रह चाहिए. I made many mistakes in my life. जिंदगी मुझसे बहुत सारी गलतियां हुई. I made many mistakes in my life, oh God. जिंदगी बहुत बहुत सारी गलतियां हुई. I need that grace. Hallelujah. मुझे अनुग्रह चाहिए. Hallelujah. शाखा तोले ब्रका देकर ये बस्सा डाला बा. Hallelujah. Thank you, Lord.